जब जब कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है, दुआ करती हुई माँ ख्वाब में आ जाती है। मुनव्वर राना की इन दो पंक्तियों से शुरू करूंगी अपनी कविता कैकई का शोक। कोप भवन की कालकुटी में करकश करती कैकई त्रुटि में, रिक्त नेत्र ये बता रहे हैं, स्मृति राम की सता रही है। काल चक्र था गति पकड़ता, पछतावे का पारा चढ़ता, वचनों की चिता सजाती है। तीनों लोग बैठे हैं मौन, कैकई उस शोक मनाती है। हे राम, तुम तोड़ पिना के दुखों का हरो मेरे संतापों को, बुलावा दे आओ यमदूतों को, तुम भस्म करो इन पापों को। हे लखन संभालो खड़ग, काट दो मेरी जीवा, विषकंठ का श्राप मिला है, काट दो मेरी ग्रीवा। मुझ अभागन ने माँ होकर क्या ही पाया है, कुमाताओं की श्रेणी में नाम श्रेष्ठ आ पाया है। शंखनाद के साथ साथ गजराजों का गर्जन हुआ, अशोक हो गया शोक वहीं, सिए राम का अवतरण हुआ। तम में सोई रानी नयन मिला ना पाती थी, अश्रु से धोती चरणों को कर्णों पे पछताती थी। अब विलंब ना करते हैं वो सीने से लग जाते हैं, माँ के आगे तो भगवान भी बच्चे ही बन जाते हैं। हे माँ, तुम बिन मैं कैसे रह पाया हूँ, क्या कहूँ, षटकोटि नमन है तुम्हें कि जन्म सफल कर आया हूँ। क्षमा याचना करती माँ पर वो अंकुश लगाते हैं, क्षमा याचना करती माँ पर वो अंकुश लगाते हैं, लाड लगाकर माँ से पूरा सारी लीला समझाते हैं। पाषाण हृदय कर तुमने ये कदम उठाया होगा, पुत्र मोह का द्वंद्व तुम्हें सदा ही सताया होगा। तुमने आहुति दी है स्वयं की, तुमने ही विषपान किया है, आहसू पहुंचो माँ तुमने ममता का शिखरी नाम किया है। फिर क्यों हम आधा सच ही बताते हैं और बिन सोचे समझे कुछ भी मान जाते हैं। प्रिय श्रोताओं, पढ़ो, परखो, पहचानो, तुम तर्क करो जी भर करके, पर सत्य को ही मानो, पर सत्य को ही मानो। दूसरी कविता स्टार्ट करूं मैं। अज अखा वारिस शानू विच कबरां विचों बोल, अज मज़ारे इश्क दा एक होर वर्का खोल, एक रोई सी ती पंजाब दी तू लिख लिख वारे वैन, अज लखां रोंदियां फिरदियां तंड वारिस शानू कैन। अमृता प्रीतम की इन कुछ पंक्तियों से शुरू करूंगी अपनी कविता वरदान हो। हे पौरुष, अब से हर देवी को ये वरदान हो, अब से हर शक्ति शील पत्थर पाषाण हो, तुम्हें आड़ियों कुल्हाड़ियों से फोड़ा जाए और तुम्हारी बची कुची हिम्मत को हथौड़ियों से तोड़ा जाए। तुम्हारे अंश वो कंकड़ पत्थर उनको भी ना आराम मिले, मिट्टी में मसल मसल कर ही विराम मिले। पुरुष को उत्तम बनाने में तुम्हें ही तराशा जाए और टकटकी लगाकर देखो तुम, सितम तुम पर बेतहाशा जाए। कुछ इस प्रकार से हो श्रृंगार तुम्हारा, मौन और अविरल बहती अश्रुधारा। कालिक भरी काल कोठरी में तुम्हारी जंग लगी आंखें, लाशें पड़ी हो सड़ते सपनों की और हाथ बने सूखी शाखें। तो हे पौरुष, अब से हर देवी को ये वरदान हो, क्योंकि मैं नहीं चाहती देवी बस कहने के लिए महान हो। ऊब चुकी हूं मोमबत्तियों से जलती चिताएं देखकर और हार चुकी हूं निहत्ती देवी की व्यथाएं देखकर। तुमने ही तो छीने हैं, तुमने ही तो छीने हैं देवी से उसके खड़ग ढाल और भाला, और वार कर शक्ति पर हमने सृष्टि को उजाड़ डाला। अब असुर विकृति पर है ये विश्व,
तो हमें पाषाण बन जीना ही होगा। इस विष मंथन से निकला हलाहल हमें बस ये पीना ही होगा, क्योंकि कुकर्म और कुधर्म में पल रहा है आज का मानव। धिक्कार है, ये मानव नहीं, ये है परम दानव। ये मानव जो अपने पौरुष में विलीन है, भूल चुका है कि स्वयं शिव शक्ति के अधीन है। ये सौम्य गौरी जब काली छप्पर वाली बन जाएगी, मूली समान मुंडों को काटती जाएगी। प्यास बुझेगी उसके पापियों के रक्तपान से। तू क्यों देता है न्योता विनाश को, बात सुन मेरी ध्यान से। अब से नारी का सम्मान तेरा परम कर्म होगा, और नारी के सपनों को देना उड़ान तेरा परम धर्म होगा। अगर स्त्री है रूप देवी का, तो तुझे परिचय राम का देना होगा। संचार कर सृष्टि का, मर्यादा में रहना होगा। तू जो चले इस पथ पर, तो पर्वत देंगे रास्ते, आसमान झुक जाएंगे। और तू जो होगा कभी विफल, सारथी स्वयं भगवान बन जाएंगे। तो हे पौरुष, अब से किसी देवी को ना ये वरदान हो, अब से कोई शक्ति पत्थर शील पाषाण हो। आई गिरि नंदिनी नंद तुवेदिनी विश्व विनोदिनी नंदनुते, श्री अरविंद शिरोध निवासिनी विष्णु विलासिनी जिष्णु सुते, भगवती हे ऋषिटुंक कुटुंबनी भूरि कुटुंबनी भूरि कृते, जय जय हे महिषासुर मर्धनि रम्य कपर्धिनि शैल सुते, माँ रम्य कपर्धिनि शैल सुते। थैंक यू सो मच।